दोस्तों ये देखो, इस तोती के मटकी में चेक करते हैं अंडे दिए। देखो देखो अंडे, देखो ये तोती है इसके अंदर। अंडा दे दिया। दोस्तों ये देखो इसने अंडा दिया है। ये अभी मैंने मटकी में से निकाला है। दूसरी मटकी में देखें, चेक करें। इस मटकी में नहीं है, इसने और दी है दोस्तों, और नहीं दिया। शुक्र है, एक अंडा तो दे दिया। इस अंडे को देखें, ये आप कमेंट में कर देना।